हेलो एवरीवन, दिस इज़ अनुराधा दुबे वंस अगेन बिफोर यू विद सेकंड पार्ट ऑफ डीप वाटर. इन दिस चैप्टर विलियम डगलस हैज़ गिवन एन ऑटोबायोग्राफिकल अकाउंट ऑफ हिज बीइंग हाइड्रोफोबिक एंड हिज जर्नी टू ओवरकम हिज फियर ऑफ वाटर. In this particular video, we are going to cover the short question answers, the higher order thinking questions, that is long questions, and the value based question that you are generally asked in your question paper. So let's start with the short questions. And the first question is, why did Douglas choose YMCA pool? ये question और भी कई तरीके से आ सकता है कि Douglas ने YMCA pool को ही तैरना सीखने के लिए क्यों चुना. तो आप इसका आंसर इस तरीके से लिखेंगे, याकिमा रिवर वॉज ट्रेचरस. ही हैज़ लर्नड मैनी स्टोरीज ऑफ ड्रोनिंग फ्रॉम हिज मदर. कंपेरेटिवली YMCA पूल वॉज सेफर बिकॉज इट वॉज 9 feet डीप एट वन एंड एंड 2 or 3 feet डीप एट अदर. एंड द ड्रॉप वॉज ग्रेजुअल, सो इट वॉज कंपेरेटिवली वेरी मच सेफर इन कंपेरिजन टू YMCA पूल. Now the next question, why had Douglas develop an aversion for water? You should remember the word aversion and then you can realize that you have to answer that this particular incident. तो ये हमें लिखना है, जब author 3 साल का था, when Douglas was 3 years old, once he went to California beach with his father, where he was knocked by a strong wave. The wave swept over him. He felt himself buried and underwater. He was not able to breathe, and he realized that water has overpowering force. और ये time था जब से उसके मन में एक aversion water के related बस गया. इसके बाद next question है, what is the misadventure the author is talking about? The author is talking about the misadventure when he started learning swimming, and one day when he was by the side of the pool sitting and waiting for others to come, a big bully boy came and threw him into the deep water. He felt himself paralyzed, stiff, rigid, suffocated into the water. He felt as if he is going to die. He tried to shout, but it was not coming out of his mind. And this incident set an everlasting fear of water in his heart. Next is, describe the experience of Douglas into the water. What was the strategy that he made? Was he able to implement or execute that strategy or not? So when Douglas entered into the water and when he was landing towards the bottom in a sitting position, he felt as if his throat was choked. He felt as if his limbs were paralyzed. He felt as if all his limbs have got rigid and frigid. He was not able to control his hands and foot, and even he was not able to yell. He was trying to shout, but the shriek was not coming out of his throat. He was feeling as if a blackening was sweeping over his mind. ये सारा कुछ जो है ये उसे एक्सपीरियंस हो रहा था जब वो पानी के अंदर था. ही थॉट दैट एज सून एज इट फीट विल हिट द बॉटम ही विल नॉक इट, ही विल कम आउट लाइक अ कॉक ऑन द सरफेस ऑफ द वाटर, लाइ फ्लैट ऑन इट, मूव हिज हैंड्स एंड लेग्स एंड स्विम टुवर्ड्स द एज ऑफ द पूल एंड दस ही विल बी कम एबल टू कम आउट ऑफ द वाटर. ये उसने प्लानिंग करी कि जब वो पानी के अंदर जाएगा, पानी के बॉटम टाइल्स के बॉटम को, स्विमिंग पूल के जो टाइल्ड बॉटम है उसको हिट करेगा, कॉक की तरह पानी के ऊपर आएगा, बॉटम पे लेट जाएगा और अपने हाथ पैरों को वैसे ही चलाएगा एज ही हैज सीन अदर पीपल डूइंग वाइल स्विमिंग, और वो धीरे धीरे तैर के पानी के किनारे पर आ जाएगा. ये जो स्ट्रेटजी थी इट डिडंट वर्क आउट. व्हाई It didn't work out? Because he was not able to push the water that forcefully that he should, at one shot, he should be out of the water. Every time the force of water was stretching him into the bottom. So he was not able to execute his strategy. What was the after experience of author after this incident? Or we can say ki
कैसे उसके मन में उसको कब रियलाइज़ हुआ कि उसको ये शुरू करना होगा कि अपने डर को जीतने की कोशिश करनी होगी। आफ्टर द इंसिडेंट ऑफ द पूल एन इरेशनल फियर हैड सेट इन द हार्ट ऑफ विलियम डगलस रिलेटेड टू वाटर। Whenever he was near water, he used to get upset in his stomach, his knees used to get wobbly, he felt as if his limbs are paralyzed. तो ये जो सारी चीज़ें थी, it was becoming like an handicap for him and he was not able to lead a normal life which many of his other friends were able to do. And this was the time when he thought that if he also wants to enjoy swimming, boating, canoeing, he will have to overcome his fear of water and anyhow he will have to learn swimming. So how did the instructor turn Douglas into a swimmer? कैसे instructor ने उसको एक swimmer बनाया? तो कैसे किया उसने? The instructor started to teach him technically. First of all, he left Douglas in water for many hours with his legs in water so that his legs could feel comfortable when he is in water. इसके बाद उसने उसको कमर में एक बेल्ट डाल के उसके अंदर एक रोप लगाया जिसका एक एंड उसके हाथ में था और दूसरा ऊपर पानी के स्विमिंग पूल के ऊपर एक पुली से होके जिसका दूसरा एंड जो था वो इंस्ट्रक्टर के हैंड में था। एंड एवरी टाइम इंस्ट्रक्टर यूज़ टू स्ट्रेच दैट पुल दैट रोप। तो इस तरीके से नरेटर जो है वो पानी में स्विमिंग पूल में यूज़ टू ट्रेवल फ्रॉम वन एंड टू द अदर। And every time when he used to be in the middle of the pool, the instructor used to release the rope a little bit. उसे थोड़ा सा छोड़ दिया करता था तो पानी में अंदर जाता था और उसको वो पुराने experiences उसको आया करते थे। But he had one hope that he is in safe hands. और इसके बाद उसको breathing techniques सिखाए, उसको कई सारे swimming techniques, crawl stroke, breast stroke, butterfly stroke, ये सारे strokes उसको सिखाए, उसको inhale exhale करना सिखाया और इस तरीके से bit by bit उस instructor ने Douglas को एक swimmer में convert कर लिया। Now How did Douglas overcome his fear of water? यहाँ हमको ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि Douglas का स्विमर बनना और Douglas का अपने डर को ओवरकम करना ये दो बिल्कुल अलग अलग बातें हैं। टेक्निकली इंस्ट्रक्टर ने Douglas को स्विमर बना दिया है लेकिन वो पूरे तरीके से उस डर से बाहर निकल पाया है ये नहीं, ये दूसरी बात है। क्योंकि अभी तक Douglas was swimming under the guidance of instructor. He was in safe hands. And secondly, he was swimming in the limited area of the swimming pool. तो ये भी reason था जिसकी वजह से वो sure नहीं था कि whenever he will be out of this pool or other kind of water bodies, will he be equally comfortable or not? Will he be equally confident to go into the water and swim or do other water activities or not? So he went to many places. He went to Conrad Creek Trail. He went to Mead Glaciers. He went to New Hampshire, he went to Maine Lakes, many places he went and tried swimming there. और वहाँ पर स्विमिंग करने के बाद एवरी टाइम ऑब्वियसली ही यूज टू गेट कन्फ्रंटेड विद हिज फियर इन मिनिएचर्स बट नाउ ही हैड दैट पावर दैट ही कुड चैलेंज हिज फियर दैट नाउ ही हैज़ द एबिलिटी टू शू अवे हिज फियर। तो यहाँ तक उस इस तरीके से उसने अपने डर को जीता। ये जो सारा एक्सपीरियंस है ये अपना जो एक्सपीरियंस है वो नरेटर या Douglas जो है वो आपके साथ शेयर क्यों करना चाहता है या उस एक्सपीरियंस का हमारे लिए मैसेज क्या है? तो मैसेज बहुत क्लियर है कि हमने देखा कि जो नरेटर कहता है कि किसी भी तरीके से इफ़ यू आर कन्फ्रंटेड विद सम काइंड ऑफ अ फियर एंड दिस फियर इज़ टेकिंग अ फॉर्म ऑफ irrationality, if it is dominating you as a person, if it is converting into a kind of handicap, this is the high time that you should decide that if you want to lead a normal life, you should come out of it. You should make some efforts to overcome your fear, because all we need to fear is fear itself.
हमें जिस चीज़ से सबसे ज़्यादा डरना है वो फियर है. वी शुड नॉट अलाउ एनी फियर टू बी विद अस और टू लेट अ होल्ड ऑन अस एंड नॉट अलाउ अस टू लिव अवर लाइफ फ्रीली एंड एन्जॉयबली. तो ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन थे. इसके बाद जो वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन, पहले हम वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये. और वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन इस चैप्टर से मोस्ट प्रोबेबली आएगा ही आएगा, क्योंकि एक ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इससे जो बनता है, दैट इज हाउ फर्म विल एंड डिटर्मिनेशन कैन रिमूव एनी काइंड ऑफ फियर इन योर लाइफ. तो फ्रॉम द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द स्टोरी, डगलस की स्टोरी से रेफरेंस लेके आपको इसको प्रूव करना है, अपनी बात को जस्टिफाई करना है कि किस तरीके से अगर आपके अंदर ग्रिट हो, आपके अंदर पेशेंस हो, आपके अंदर डिटर्मिनेशन हो, तो आप किसी भी तरीके के डर को जीत सकते हैं. दो इंसिडेंट, मेजर इंसिडेंट होने के बाद ऑथर जो पूरे तरीके से पानी के डर में था, जो पानी में जाने के नाम से ही जिसका पेट खराब हो जाया करता था, जिसको सफिकेशन फील होने लगता था, वो यूज़ टू गेट फ्राइटन्ड. लेकिन एक लेवल आता है जब वो चाहता है कि वो इस डर से छुटकारा पा ले. 6 मंथ्स तक वो स्विमिंग सीखता है, लगातार सीखता है, और सारे टेक्निक्स को कैसे वो बड़े पेशेंस के साथ बिट बाय बिट पहले इनहेल करना सीखा, फिर एक्सेल करना सीखा, फिर वाटर में पानी, पैरों को मूव करना सीखा, फिर हाथों को मूव करना सीखा. इस तरीके बिट बाय बिट उसने पूरी स्विमिंग टेक्निक्स को सीखा, फिर इंटीग्रेटेड होल के रूप में उसको सीखा, फिर उसकी प्रैक्टिस की, फिर और वाटर बॉडीज़ में गया, वहाँ पर प्रैक्टिस की, डर उसका लौट के आया, उसने और प्रैक्टिस की, और उसके बाद फाइनली उसने अपने उस डर को जीत लिया. और ये एक मैसेज है कि इफ़ वी परसीवर, अगर हम लगे रहते हैं तो किसी भी डर को हम अपनी लाइफ में जीत सकते हैं. इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन, इट विल बी अबाउट द मिस एडवेंचर. तो मिस एडवेंचर में आपको डिस्क्राइब करना है द होल इंसिडेंट विच हैपेंड विद विलियम डगलस एट द साइड ऑफ द पूल, जब सॉरी एट द YMCA पूल पर जो पूरा इंसिडेंट हुआ, वो पूरा आपको डिस्क्रिप्टिव लिखना है. कैसे ही वॉज सिटिंग देयर, ही हैड जस्ट स्टार्टेड लर्निंग स्विमिंग, सो ही वॉज नॉट नोइंग हाउ टू लर्न स्विम, हाउ टू स्विम. और किस तरीके से एक बुली बॉय आया, उसने बच्चे को उठाया और पानी के गहरे वाले पार्ट में, दैट वॉज द 9 feet पार्ट, उसमें फेंक दिया. ठीक है, द चाइल्ड वॉज सो मच फ्राइटन्ड और उसको वो ब्रीथ नहीं कर पा रहा था. ही वॉज सफोकेटेड, ही वॉज फ्रिजिड, ही वॉज रिजिड, ही वॉज पैरालाइज, इवन ही वॉज फीलिंग एज इफ इवन हिज हार्ट हैड स्टॉप्ड वर्किंग. सारी चीज़ें जो हैं, जो उसके लंग्स जो थे, इट वॉज रेडी टू बर्स्ट. कैसे वो अपने आप को फील कर रहा था, दैट ही वॉज इन द टेंडर आर्म्स ऑफ हिज मदर. ही वॉज फीलिंग एज इफ ही वॉज ड्रिफ्टिंग विद द करंट ऑफ टाइम, ही वॉज ट्रैवलिंग इन द स्पेस. सो मेनी एक्सपीरियंसिस, द अनकॉन्शियसनेस, दैट स्टेज विच डेवलप्ड दैट फियर स्लोली बट ग्रेजुअली इन टू हिम, और किस तरीके से उस एक्सपीरियंस ने उसको आगे तक के लिए, हमेशा के लिए डोमिनेट कर लिया, और ये हैंडीकैप बन के उनकी लाइफ में हमेशा के लिए रह गया. इसके बाद नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन बनता है कि इंस्ट्रक्टर ने उसको कैसे स्विमर बनाया, या किस तरीके से उसने अपने डर को जीता. तो हमने शॉर्ट आंसर में भी इसको कवर कर लिया है. हम बता देंगे, पहले हम एक पैराग्राफ में बताएंगे कि कैसे इंस्ट्रक्टर ने उसको सिखाया, क्योंकि मैंने पहले बताया है वो कि कैसे उसको बेल्ट में बांध के रस्सी से और पुली के ऊपर से लेके दूसरे पार्ट से वो उसको खींचा करता था. एंड ऑथर यूज़ टू ट्रेवल फ्रॉम वन पार्ट ऑफ द पूल टू द अदर, और कैसे वो रिलीज़ कर दिया करता था, वो थोड़ा डरा करता था, फिर रिलैक्स होना, धीरे धीरे उसने पैरों ने रिलैक्स करना सीखा, फिर उसके बाद ही वॉज एबल टू ब्रीद इन टू द वाटर, धीरे धीरे उसने सांस भी रिलैक्स होके लेना शुरू कर दिया पानी के अंदर, ये बताएंगे हम. उसके बाद कैसे नरेटर ने पहले बिट बाय बिट सिखाया, फिर हर पार्ट को उसको एक्सपर्टीज कराई, और सब कुछ होने के बाद उसको इंटीग्रेटेड होल में लिया, उसको टेस्ट किया कि ही वॉज एबल टू परफॉर्म दैट टास्क इन इंटीग्रेटेड होल और नॉट, वो सब कराया, और उसके बाद इंस्ट्रक्टर का काम ख़त्म हो गया. लेकिन आपके आंसर में आपको नेक्स्ट पैराग्राफ में ये भी बताना होगा कि कैसे इसके बाद नरेटर की जर्नी ख़त्म नहीं हुई. कैसे ही वेंट टू मैनी प्लेसेस, ही वेंट टू माइनेलेक्स, ही वेंट टू
क्रीक कॉनरेड क्रीक ट्रेल, ही वेंट टू मीड ग्लेशियर्स और कितनी सारी जगहों पे वो गया जहाँ उसने तैरना सीखा, जहाँ वो डरता भी था, फिर भी अगेन एंड अगेन ही ट्राइड टू, ही कंटिन्यूड हिज प्रैक्टिस ऑफ लर्निंग एंड स्विमिंग, और करता रहा, ये तब तक करता रहा जब तक कि उसने पूरे तरीके से अपने डर को नहीं जीत लिया, टिल ही कुड नॉट चैलेंज हिज फियर एंड शो इट अवे एंड proclaimed himself victorious with a creak of laughter, with a creak of cheer. तो इस तरीके से ये आपके शॉर्ट क्वेश्चंस, लॉन्ग क्वेश्चंस और वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस बनते हैं. इस चैप्टर से आप एक वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन करेंगे तो 6 मार्क्स का आपको डेफिनेटली आपके क्वेश्चन में, आपके एग्जाम में मिल जाएगा. और इसके अलावा शॉर्ट क्वेश्चंस को भी आप इसी सीक्वेंस में करेंगे तो डेफिनेटली ये आपके काम आएंगे. और कंटेंट जो है वो आपको मिला है, आप इसको चाहे तो अभी के अभी लिख के भी तैयार कर सकते हैं या इसको जब चाहे वीडियो को रिवाइंड कर करके देख सकते हैं और इसको याद कर सकते हैं. थैंक यू.